अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये गाड़ी है निसान कारवेन और इसमें एक फॉल्ट आ रहा है। ये बड़ी गाड़ी है टोयोटा आईएस की तरह। ये बहुत बड़ी गाड़ी है और जितना आईएस होता है पाकिस्तान में ये उतनी गाड़ी है। और इसमें एक फॉल्ट आ रही है, चेक लाइट आ रही है मीटर में। और ये जो फॉल्ट है ये कोड बता रहा है। अभी स्कैनर लगाया है इसको, ये कोड आ रहा है। मैं एक मिनट, अब लाइट थोड़ा सा कम करता हूँ। ये कोड आ रहा है, कोड जो है ये जो कोड है ये किसी सिलेंडर का आ रहा है। लेकिन यहाँ पर सिलेंडर 4 जो है, 4 नंबर सिलेंडर जो है ये उसका फॉल्ट है कि 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा। और ये जो कोड है ये यहाँ पर यानी इस वक्त भी कोड आ रहा है और ये पेंडिंग में भी है और हिस्ट्री में भी पड़ा है। ठीक है, तो ये कोड जो है ये भी चेक करेंगे कि ये फॉल्ट किस चीज़ का आ रहा है। अब चेक करेंगे। ये निसान है, निसान कारवेन। ठीक है, अब चेक करते हैं इसको। तो आपने वीडियो आखिर तक देखनी है। तो अभी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करके चेक करते हैं कि 4 नंबर सिलेंडर का जो कोयल है ये आपको नज़र आ रहा है, ये बिल्कुल साइडों से मिसफायर कर रहा है। और ये जो मिसफायर होता है इसकी वजह से 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा या कम कर रहा है, तो गाड़ी मिसिंग भी करती है और गाड़ी शिफ्टिंग में भी प्रॉब्लम करती है और फ्यूल एवरेज भी अच्छी नहीं दे रही। थैंक यू सो मच।